हेलो फ्रेंड्स, टेक्नो आकिल में आपका स्वागत है। किसी भी कंपनी का ऑफिशियल रिंगटोन फ्री में कैसे डाउनलोड करें, वीडियो बहुत ही यूज़फुल और इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ऑल करें ताकि सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। इस ट्रिक्स को करने के लिए सबसे पहले हम अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सर्च बार में हम यहाँ टाइप करेंगे ZEdge। सर्च पर क्लिक करेंगे। सर्च पर क्लिक करने के बाद ये फर्स्ट वेबसाइट जो हमें शो हो रही है www.zedge.net, इस पर हम क्लिक करेंगे। वेबसाइट हमारी ओपन हो चुकी है। इस तरह का इंटरफेस शो हो रहा है। यहाँ हम ऊपर में 3 डॉट पर क्लिक करेंगे। यहाँ हम ब्राउज़ नाउ को सिलेक्ट करेंगे। ब्राउज़ नाउ पर क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो हो गया है ऑफिशियल रिंगटोन। तो हम यहाँ सर्च करके इजी वे में 100% ऑफिशियल डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक MI का मैं रिंगटोन सर्च करता हूँ और यहाँ सर्च पर क्लिक करेंगे। सर्च पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमने इस तरह का इंटरफेस शो हो गया है। अभी हम यहाँ प्ले पर क्लिक करेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये MI का ऑफिशियल रिंगटोन है जो कि अभी आप लोग को सुनाई दे रहा था। इसी तरह से हम अगर और अदर कंपनी का चाहते हैं, आईफोन का अगर हम चाहते हैं तो यहाँ आईफोन रिंगटोन्स पर क्लिक करेंगे। अब हम इसको अगर डाउनलोड करना है तो हम यहाँ इस पर सिलेक्ट करेंगे। कंटिन्यू टू ब्राउज़र पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू टू ब्राउज़र पर क्लिक करने के बाद यहाँ डाउनलोड का एक ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। 10 सेकंड के बाद ये डाउनलोड हो जाएगी। 10 सेकंड कंप्लीट हो चुके हैं। इस तरह का इंटरफेस शो हो गया है। अब हम यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये हमारी ऑडियो डाउनलोड हो चुकी है सक्सेसफुली। ये ट्रिक्स फॉलो करके आप किसी भी कंपनी के ऑफिशियल रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।